अरे वीर, आप ही इसमें क्या लेके आ रहे हो? बहुत सारे टॉय। अरे वाह, रखो फिर हम लोग देखते हैं इसमें क्या है। मैं आपको सारे टॉय दिखाता हूँ। आप सारे टॉय दिखाओगे? हाँ। ठीक है, आप सारे टॉय दिखाओ। अरे वाह, ये क्या है? ये हाँ, छोटी जेसीबी है। छोटी जेसीबी है। बड़ी वाली दिखाओ। बड़ी वाली भी है? हाँ, ये अच्छा, देखो। ठीक है, बड़ी वाली दिखाना। अरे वाह, आपकी बड़ी जेसीबी तो बहुत अच्छी लग रही है। इसके टायर लगे। इसके टायर भी लगे हैं। वाह, ये देखो, ये ऐसे हो जाता है। ये वाह वीर, आपकी जेसीबी तो बहुत अच्छी लग रही है। और क्या है आपके पास? और कूटी। चलने वाली कूटी। हाँ, सबसे चाहते तब चल जाती है। अच्छा, चला के दिखाओ संची। चला के दिखाओ। चला के दिखाओ। चला के। अरे वाह, ये भी बहुत अच्छा लग रहा है टॉय आपका। क्या आपके और सारे टॉय हैं? हाँ। दिखाओ। टेम्पू। टेम्पू, ऑटो। वाह, ये आपका ग्रीन कलर का ऑटो तो बहुत अच्छा लग रहा है। ये भी चला के दिखाओ। ये भी चला के दिखाओ। वाह, सीएनजी ऑटो। ये देखो, वाह प्यारा सा ऑटो। वीर के टॉय तो बहुत अच्छे लग रहे हैं। आपके पास और कौन से टॉय हैं? मेरे पास? हाँ, रैबिट। रैबिट भी है आपके पास। वाह, येलो कलर का रैबिट। ये भी चला के दिखाओ। ये भी चला के दिखाओ। अरे वाह, ये तो गिर गया। इधर रखते हैं इसको। अरे वाह अरे ये गिर गया। चुटुली बाबा जाती है। अब और टॉय देखते हैं हम लोग। हाँ। फिर और क्या है आपके पास? मेरे पास हाँ, डॉल्फिन। डॉल्फिन है। अरे वाह, ये तो बहुत क्यूट क्यूट सी लग रही है। हाँ, ये भी चला के दिखाओ। चाबी चाबी गुम हो गई। चाबी गुम नहीं हो गई, चाबी इसी में लगी है। ये देखो, प्यारी सी डॉल्फिन। हाँ, डॉल्फिन। ये देखो वीर, क्या आपके पास और भी टॉय हैं? हाँ। क्या है आपके पास? और मेरे पास डॉगी है। डॉगी भी है आपके पास? दिखा के दिखाऊं? हाँ, निकाल के दिखाओ। अरे वाह, ये तो बहुत प्यारा प्यारा सा पप्पी है। पप्पी है ये? हाँ, पप्पी है। अच्छा, की पट्टी हुए है। वीर वाह, ये कितना प्यारा सा पप्पी है। चला के दिखाऊं? अच्छा, सेल से चलता है ये? हाँ, बोल रहा है। अरे वाह, फिर से मारना। अरे वाह, और क्या है वीर आपके पास? मेरे पास मेरे पास वाटरमेलन है। अरे वाह, आपके पास वाटरमेलन भी है। अभी दिखा रहा हूँ। अरे ये तो आपने काट भी दिया। वाटरमेलन। वाह, वीर के पास तो आज बहुत सारे टॉय हैं। वाह, दिखाता हूँ।